वेट वेट वेट, अगर आप खांसी से परेशान हैं और आप आयुर्वेदिक उपचार चाह रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। लेकिन अगर आपको कोई भी इन्फेक्शियस डिजीज जैसे ट्यूबरक्लोसिस, निमोनिया एक्सेट्रा नहीं है तब ये वीडियो आपके लिए है, अन्यथा ये वीडियो आपके लिए नहीं है। तो खांसी का इलाज के लिए अगर हम लोग कारण जान लें तो उसका इलाज करने में आसानी होगी। तो पहला कारण है एक्सेसिव एक्सरसाइज, व्यायाम। चाहे आप बहुत ज़्यादा भागे हो या सख्ती से ज़्यादा काम कर लिया हो और अगर आपको खांसी हो रही हो तो आप दूध में घी और शहद मिला के 1 चम्मच चाटें। दूसरा, आप मार्केट से जीवनत्यादि घृत नाम से एक घी मिलेगा, उसका उपयोग आप कर सकते हैं। सीतोपलादी चूर्ण नाम से एक औषधि मिलती है जो मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगी, इसका उपयोग आप कर सकते हैं और आप आराम करें। दूसरा कारण है जिसका मुख्य कारण हम लोगों को मालूम ना हो, लेकिन वो चाहे वो मौसम के कारण हो या खाने पीने के कारण आपको खांसी हो रही हो, तो इसे हम 3 प्रकार के लक्षण में डिवाइड करेंगे। पहला लक्षण है इतना ज़्यादा आपको खांसी हो कि आपकी पसलियों पे दर्द होने लगे, पेट में दर्द होने लगे और आपकी आवाज़ में फटापन महसूस हो और शरीर में कमजोरी का एहसास हो। तो ऐसी स्थिति में आप तिल या सरसों का तेल में नमक मिला के छाती पे मालिश करें और फिर गुनगुने पानी से आप नहा सकते हैं या तो उसका सेक कर सकते हैं। तीसरा, आप कंटकारी घृत नाम से घी इजीली मार्केट में आपको मिल जाएगा, इसका सेवन आपको ज़रूर करना है। दूसरा जो लक्षण है, अगर आपका पीला थूक आता हो या प्यास ज़्यादा लगता हो, शरीर में गर्मी का एहसास हो और जलन जैसा महसूस हो, तो आप दूध में मिश्री डाल के पी लें। ये आपको डेली रात में लेना है, या तो आप गन्ने का रस भी कभी कभी ले सकते हैं। और आप मार्केट से द्राक्षा अरिष्ट नाम का एक अरिष्ट मिलता है, आप इसे सुबह शाम 2 चम्मच द्राक्षा और 2 चम्मच पानी में मिला के पी सकते हैं। और इसमें मुख्य आपको ये ध्यान देना है कि आपको तीखा या नमकीन या गर्म खाना इस सब का सेवन आपको नहीं करना है। और जो तीसरा कारण है, जैसे गाढ़ा बलगम आता हो, जिसे हम चिपचिपा थूक कहते हैं, आपको भूख नहीं लगती हो और जी मचलने ऐसा एहसास होता हो, तो ऐसी स्थिति में आप सरसों का तेल में नमक डाल के छाती में मालिश करें और 1 घंटे के बाद आप गर्म पानी से नहा लें। और फिर आप मार्केट में दशमूलादि घृत नाम से एक घी आता है, इसका सेवन आप जरूर करें। आप कंटकारी घृत का भी सेवन कर सकते हैं। और यहाँ मैं जितना भी घी के बारे में बताया हूँ, चाहे वह जीवनत्यादि घी हो, कंटकारी घी हो या दशमूलादि घी हो, इसे आप सुबह शाम गर्म पानी में आधा चम्मच लें। आप इतना ना लें कि आपका भूख कम हो जाए।